Hello everyone, this video is a sample recording from our live streaming classes for GATE and UGC NET. If you want to enroll for the live classes for GATE or UGC NET, please call us on the numbers that is given in this video, or you can also visit our website, which is www.digimentor.com. These live streaming classes are complete comprehensive courses, which is having full thorough coverage of all the previous year question papers as well as the course content for the exam preparation. All the best. Please enjoy the video. Hello everyone. Good evening. So today we are going to start the new subject, which is software engineering. So please, those who are present, please say yes in the comment box. After that, we are going to start a new subject, which is software engineering. Okay. Hello everyone. Hello Garima. Hello Darpan. So these are the chapters, total seven chapters are present in the first, in the software engineering. The chapter one, number one, is software process model. In this chapter, we will going to discuss the models we use in software engineering, and I guess they are added some topics in this chapter number one, chapter process models, like extreme programming, adaptive software development, serums, dynamic system development models, feature driven development, crystal web engineering. So two or more topics they have added in the first chapter, in the chapter number one, right? Now the next chapter is software requirements. ठीक है, तो सबसे पहले in this chapter we are going to discuss the introduction of system engineering. ठीक है, evolution part, characteristics. Voice clear नहीं आ रही है. Okay, let me check. Hello, now it's clear. Hello. Okay, great. So in the chapter number one we are going to discuss the introduction, the process models, and few more topics. Those are system dynamic system development model, feature driven development, crystals, web engineering. So five topics we are going to cover in this chapter only, chapter number one. Now the next chapter is software requirements. So software requirements, maybe we have a few topics, and they are not going to add any extra topics. Jo topics pehle the syllabus mein, wohi topics chapter number 2 mein same topics hain, jaise ki functional and non functional requirements. Second one in, one is eliciting requirements. Third one is developing use cases. Fourth topic is requirement analysis and modeling. Fifth topic is requirement review, software requirement, matlab SRS documents. So they have not added anything extra in this chapter. Jo pehle tha wohi same topics hai chapter number 2 mein. ठीक है, उसके बाद है सॉफ्टवेयर डिजाइन. दिस इज अ थर्ड स्टेप. ठीक है, यहाँ पर मॉडल्स के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर रिक्वायरमेंट्स कैसे हम गैदर करते हैं, क्या हम मेथड्स यूज करते हैं, क्या फंक्शनल लाइक फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स क्या होती है, नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स क्या होती है, फिर उन रिक्वायरमेंट्स के बाद जो हम एक डॉक्यूमेंट रेडी करते हैं SRS डॉक्यूमेंट, उसकी क्या फीचर्स रहेंगी, कैसे प्रिपेयर करते हैं, एवरीथिंग. ठीक है, सो वो सब हम चैप्टर नंबर सेकंड के अंदर डिस्कस करेंगे. ठीक है, SRS डॉक्यूमेंट से क्वेश्चन बहुत बार आए हुए हैं, नॉन फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स एंड फंक्शनल रिक्वायरमेंट से क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं. ऑल्दो दे आर थ्योरेटिकल टॉपिक, सो वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑल द टॉपिक्स वन बाय वन इन अ वेरी ब्रीफ मैनर, राइट? And side by side, we are also going to solve the previous year questions related to all the topics. Now, the chapter number 3 is software design. Software design mein the topics which are covered are like abstraction, architecture, modularity, information hiding, cohesion and coupling. Cohesion and coupling say every year they ask question from this area, and like user interface design, component level design, right? Like this, right? Now the next chapter is, in this chapter, like cohesion and coupling are the most important topic they have asked, right? Now the next one is chapter number 4,
the chapter number 4 is software quality. So software quality mein, like risk management, risk mitigation, monitoring, management, software reliability, everything is, covered related to the risk, right? Every topic is going to be covered. Now the chapter number 5 is estimation and scheduling of software project, right? So in this, your COCOMO model, line of software sizing, LOC, and your functional point based estimations, everything is covered in this area, which is estimation of scheduling of software project. Now the chapter number 6 is software testing, which is very important topic. अब तक जितने भी एग्जाम हो चुके हैं एनटीए नेट के, जो मोर फोकस एरिया उनका रहता है, क्योंकि सॉफ्ट तो वो रहता है सॉफ्टवेयर टेस्टिंग. सो दे गिव मोर इम्पोर्टेंस टू दिस चैप्टर सॉफ्टवेयर टेस्टिंग, जिसके अंदर टॉपिक्स आपके आते हैं जैसे वेरिफिकेशंस एंड वैलिडेशंस. वेरिफिकेशन वैलिडेशन में बहुत बार डेफिनेशन के ऊपर ही क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है. फिर नेक्स्ट है एरर, फॉल्ट, बग एंड फेलियर. सो दीज आर 4 टॉपिक्स जिनके ऊपर मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस आपके बनते हैं और बहुत बार पूछा भी गया है. नाउ द नेक्स्ट वन इज यूनिट एंड इंटीग्रेशन टेस्टिंग. यूनिट एंड इंटीग्रेशन टेस्टिंग से भी बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं. व्हाइट बॉक्स एंड ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. बेसिस पाथ टेस्टिंग, कंट्रोल स्ट्रक्चर टेस्टिंग, डिराइविंग टेस्ट केसेस, अल्फा बीटा टेस्टिंग, रिग्रेशन टेस्टिंग से अभी लास्ट ईयर ही क्वेश्चन पूछा गया था, परफॉर्मेंस टेस्टिंग एंड स्ट्रेस टेस्टिंग. सो एवरी टॉपिक इन दिस चैप्टर नंबर 6 आर वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है. Now the next is chapter number 7, which is software configuration management, जिसके अंदर questions जैसे जो topics हैं आपके like change control version control, software reuse, software re-engineering, right? Software re-engineering. Last year इससे question आपका पूछा गया है. This is also important topic in this chapter number 7, software configuration management, and the last topic is reverse engineering. ओके, सो दिस इज द ब्रीफ आइडिया कि आपके सिलेबस में कितने चैप्टर्स हैं, क्या क्या टॉपिक्स हम कवर करेंगे, राइट. ऑल्दो द टॉपिक्स आर वास्ट, बहुत ज़्यादा टॉपिक्स हैं, बट जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनको हम बहुत अच्छे से करेंगे, एंड वी विल कवर एवरी टॉपिक इन अ वेरी इन अ वेरी एक्सप्लेन मोड, राइट. सो चैप्टर नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 चैप्टर्स हैं आपके. सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग आपकी यूनिट नंबर 6 है, यूनिट नंबर 6, एंड यू नो दैट कि हर यूनिट से 10 मार्क्स के क्वेश्चंस, जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपके मोस्टली जो आते हैं वो आते हैं इस एरिया से, एस्टिमेशन एंड स्केड्यूलिंग ऑफ सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट्स, जहां पर आपको नंबर ऑफ लाइंस निकालनी होती है. टुडे इज द फर्स्ट क्लास ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, सो डोंट वरी, वी आर जस्ट डिस्कसिंग द इंटायर सिलेबस कि नेक्स्ट जो भी हम इसे कंप्लीट करेंगे पूरी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग को, तो उसमें क्या चैप्टर्स हम कवर करेंगे, कितना कवर करना है, कौन सा एरिया जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट है जिस पे ज़्यादा हमें फोकस करना है, तो एवरीथिंग वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस लेक्चर ओनली. कल से हम अपनी जो यू कैन से दैट जो टॉपिक रिलेटेड जो डिस्कशन होगी वो हम कल से स्टार्ट करेंगे, बट इन दिस क्लास आई एम जस्ट गोइंग टू गिव यू द ब्रीफ आइडिया कि कौन से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके, राइट. सो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बेसिकली इस एरिया से आते हैं, यहाँ से कोको मॉडल्स हैं आपका, FB बेस्ड एस्टिमेशंस हैं, LOC है. सो एवरीथिंग यहाँ से आपसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं. अदरवाइज ये जो आपके बाकी जो टॉपिक्स हैं वो सब मोस्टली थ्योरेटिकल टाइप्स, इनसे क्वेश्चन ही आपसे पूछे जाते हैं, ओके. सो किसी को और क्वेश्चन है तो यू कैन आस्क. जैसे ही चैप्टर लाइक चैप्टर 1 कंप्लीट होगा तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके एनटीए नेट के अंदर आए हैं उन्हें हम सब सॉल्व करेंगे, ताकि आपको साइड बाय साइड ये भी पता लगता रहे कि क्वेश्चंस एक बार थ्योरी कंप्लीट होने के बाद क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं और हम उन्हें कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं.
एक्चुअली दे हैव नॉट मेंशन दिस थिंग कि हर यूनिट से 10 क्वेश्चंस पूछे जा सकें जाएंगे बिकॉज जो लास्ट एग्जाम हुआ था दिसंबर 2018 के अंदर सो उन्होंने मोस्टली यू नो तब हमारा जो सिलेबस है वो रिवाइज नहीं हुआ था बट उन्होंने पेपर को इस तरह से आपको अरेंज किया हुआ था कि हर एरिया से उन्होंने इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन की थी एग्जाम में ठीक है अगर प्रॉपर भी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं थी बट दे यू नो जैसे कि उससे पहले जो आपके पेपर होते थे नेट के उसमें क्या होता था कि मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए या फिर कई बार ऐसा होता था कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से कोई क्वेश्चन पूछा ही नहीं गया तो इस बार ऐसा नहीं होगा उन्होंने यूनिट 10 यूनिट्स में उन्होंने पूरे सिलेबस को डिवाइड कर दिया है राइट अब प्रॉब्लम कहाँ आ सकती है लाइक यहाँ पर ये श्योरिटी नहीं है लाइक इन द चैप्टर इन द यूनिट नंबर 8 जैसे कि यूनिट नंबर 8 में उन्होंने क्या किया टीओसी एंड कंपाइलर को उन्होंने क्या कर दिया कंबाइन ठीक है अब हम ये श्योरिटी नहीं है कि टीओसी से 5 मार्क्स से क्वेश्चन मतलब 5 क्वेश्चन टीओसी से आएंगे एंड 5 क्वेश्चन कंपाइलर से आएंगे वो जंबल्ड हो सकते हैं राइट बट अगर उन्होंने इस तरह से डिवाइड किया है 10 यूनिट्स में डिवाइड किया है एंड इंटायर पेपर आपका 200 मार्क्स का है पेपर 2 अगर हम पेपर 2 की बात करें तो पूरा पेपर कितने मार्क्स का है 200 मार्क्स का एंड वन क्वेश्चन ईच क्वेश्चन ऑफ 2 मार्क्स ठीक है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आर 100 ठीक है नंबर ऑफ यूनिट्स आर 10 इसलिए उन्होंने क्या किया 10 यूनिट्स में डिवाइड किया ताकि हर एरिया से हर यूनिट से 10 क्वेश्चंस आपके वो पूछे ठीक है बट कुछ यूनिट्स में उन्होंने क्या किया है कि एक और दो सब्जेक्ट्स को कंबाइन कर दिया राइट जैसे कि यूनिट नंबर 8 में किया टीओसी एंड कंपाइलर को कंबाइन कर दिया ठीक है आपके जैसे कि उन्होंने जो आपका ओल्ड सिलेबस था उसमें करंट ट्रेंड्स से बहुत सारे टॉपिक्स थे जो उन्होंने लिस्ट किए हुए थे बट उन टॉपिक्स को भी उन्होंने इस तरह से अरेंज किया है कुछ टॉपिक्स उन्होंने ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर एड ऑन कर दिए हैं कुछ टॉपिक्स उन्होंने उठा के डीबीएमएस में डाल दिए हैं राइट तो इस तरह से अरेंज किया है ताकि हर यूनिट से वो 10 क्वेश्चंस वो पूछ सके अब सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्यों इंपॉर्टेंट है सपोज जैसे कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है ऑपरेटिंग सिस्टम से आपको पता है कि दिस इज द यूनिट नंबर लेट मी चेक ऑपरेटिंग सिस्टम जो यूनिट है वो यूनिट नंबर 5 जिसके अंदर उन्होंने सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड ऑपरेटिंग सिस्टम को कंबाइन किया है राइट जिसके अंदर उन्होंने लिनक्स को भी इसमें ही एड ऑन कर दिया राइट तो उसके अंदर यूनिट नंबर 5 जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उससे कितने क्वेश्चन आपसे कितना क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं 10 अब सेम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ठीक है सेम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो कि इंटायर हमने पहले क्या होता था कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स स्किप दिस पार्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बट अब हम इसे क्यों नहीं स्किप कर सकते क्योंकि हमें ये पता है कि नाउ इट्स अ सेपरेट यूनिट और दे मस्ट आस्क 10 क्वेश्चंस फ्रॉम दिस एरिया ठीक है तो ये इतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना ऑपरेटिंग सिस्टम इंपॉर्टेंट है